झरेको कुला आएर हानेर यहाँको पनि लग्यो। हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे कि चीन में जो बाढ़ आई है उसमें करीब 1500 से 2000 लोग लापता हो गए हैं। 150 से 200 लोगों के मरने की पुष्टि हुई है और कितने घर, गाड़ियाँ, डैम तो टूटा। इस वजह से बाढ़ आ गई। पानी का इतना दबाव था जिससे बंधे टूट गए और इसमें इतनी हानि हुई है नेपाल सरकार की कि लगातार सैनिक रेस्क्यू कर रहे हैं। जो लोग इधर उधर फंसे हैं, लोग पहाड़ों पर अपना जान बचा रहे हैं। और हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं, चलिए, और फिर देखते हैं इस पे चर्चा करेंगे। फिर लोग कैसे चिल्लाते हुए दिख रहे हैं। बाढ़ की वजह से लोग अपने भागने को जगह नहीं मिल रहा है।